हेलो दोस्तों, आपने कभी न कभी जरूर सोचा होगा कि इस रूम के अंदर जिस भी रूम में आप एसी लगाना चाहते हैं उसमें कितने टन की एसी लगाई जाए। तो चलिए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। अगर आपकी रूम 150 स्क्वायर फीट है तो आपको 1 टन का एसी लगाना चाहिए, और अगर आपकी रूम 250 स्क्वायर फीट तक है तो आपको 1.5 टन का एसी लगाना चाहिए, और अगर आपकी रूम 400 स्क्वायर फीट है तो आपको 2 टन का एसी लगाना चाहिए। अगर रूम आपके से बड़ी है तो आप उसको डबल कर दो, 2 एसी लगाओ। तो इस हिसाब से हम कैलकुलेशन करते हैं। 150 स्क्वायर फीट मतलब जितना लंबाई और चौड़ाई है आपकी रूम की उसको आप मल्टीप्लाई कर दो। 10 बाई 10 फीट का है मतलब आपका रूम 100 स्क्वायर फीट का है। तो कमेंट में बताओ कि आपने कितने टन का एसी लगाया।